हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है हमारी इस नई वीडियो में। आज की हम इस वीडियो में बात करेंगे बीएसएफ एससीएम यानी कि बीएसएफ हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल के बारे में। जी हाँ, बीएसएफ हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल का फिजिकल भी कंडक्ट करा लिया गया है और उसका एग्ज़ाम भी हो गया है, आंसर की भी आ चुकी है। फाइनली बीएसएफ ने एक नोटिस जारी किया है बीएसएफ एससीएम का। तो चलिए देखते हैं ऑफिशियल वेबसाइट पे जाके क्या है वो नोटिस, और स्टेप बाय स्टेप आपको पूरी जानकारी देते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले हमें यहाँ टाइप करना है बीएसएफ और हमें यहाँ पे .gov.in और हमें इसे सर्च करना है। जैसे हम सर्च करेंगे कुछ इस प्रकार का इंटरफेस ओपन होके आएगा। थोड़ा हम स्क्रॉल डाउन करेंगे। जैसे हम थोड़ा स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पे और थोड़ा स्क्रॉल डाउन करेंगे, यहाँ पे न्यू नोटिस जारी किया गया है। आज ही की डेट का जारी किया गया है, 7/7/2023 का। तो सिंपली हमें डाउनलोड पे क्लिक करना है। जैसे हम डाउनलोड पे क्लिक करेंगे, अगर जो आपने पहले से ही डाउनलोड कर रखा है तो डाउनलोड अगेन मांगेगा, तो आप डाउनलोड अगेन पे क्लिक करेंगे और ये कुछ इस प्रकार का ओपन होके आएगा। तो हमें थोड़ा स्क्रॉल डाउन करना है। ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स डायरेक्टोरेट जनरल बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स यानी बीएसएफ की तरफ से जारी किया गया है। तो देखते हैं इसमें क्या दिया हुआ है। तो यहाँ पे दिया हुआ है कंडक्ट ऑफ स्किल टेस्ट फॉर सिलेक्शन टू द पोस्ट ऑफ एएसआई स्टेनो एंड एचसी यानी हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल इन बीएसएफ डायरेक्ट एंट्री एग्ज़ाम 2021-22 रिकॉर्डिंग। तो आपके एग्ज़ाम के रिकॉर्डिंग से नोटिस जारी किया गया है। तो यहाँ पे लिखा हुआ है विद रेफरेंस टू अबव कैंडिडेट, यहाँ पे लिखा हुआ है विद रेफरेंस टू अबव कैंडिडेट और हेयर बाई इन्फॉर्म्ड द स्किल टेस्ट, यानी स्किल टेस्ट के लिए आपका ये नोटिस दिया गया है। स्किल टेस्ट यानी आपकी टाइपिंग टेस्ट के लिए और स्टेनोग्राफर के लिए दिया गया है। तो इसमें क्या लिखा हुआ है, ट्रांसक्राइब द स्टेनोग्राफरी मैटर ऑफ एएसआई स्टेनो, यानी एएसआई स्टेनो के लिए स्टेनोग्राफी के लिए ये बोला गया है। एंड टाइपिंग स्पीड टेस्ट हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल फॉर कैंडिडेट हु ऑप्ट टू टेक टेस्ट इन हिंदी विल कंडक्ट ऑन कुर्ती देव मंगल फॉन्ट, यानी अगर जो आप हिंदी में टाइपिंग करेंगे तो आपको कुर्ती देव एंड मंगल फॉन्ट पे आपको टाइपिंग करना पड़ेगा। तो उसी के अकॉर्डिंग ये नोटिस दिया हुआ है। और यदि आप इंग्लिश में टाइपिंग करते हैं तो आपको इंग्लिश या हिंदी में टाइपिंग का स्पीड जो है आपको हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल की जो है वो आपको एमएस वर्ड पे आपको टाइपिंग टेस्ट लिया जाएगा। तो आप एमएस वर्ड पे पहले से ही तैयारी करके जाएंगे और आपको वहाँ पे एक पैसेज दे दिया जाएगा, पैराग्राफ, यानी कि आपको एक पन्ने पे लिखा हुआ कोई पैसेज आपको दिया जाएगा, उसी को आपको एमएस वर्ड पे टाइप करना पड़ेगा। तो इसी के बारे में नोटिस दिया हुआ है। और यहाँ पे अमरवीर सिंह का सिग्नेचर है, कमांडेंट का, रिक्वायरमेंट कमांडेंट का। तो आई होप आपको जानकारी अच्छी लगी होगी। तो वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर करें और चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करें। और आपके स्किल टेस्ट के लिए एडमिट कार्ड जल्द ही आपके ऑफिशियल वेबसाइट पे जारी कर दिया जाएगा। तो आप स्किल टाइपिंग टेस्ट के लिए बेहतर तैयारी के अकॉर्डिंग आप तैयारी करके जाएंगे। तो वीडियो जय हिंद, मिलते हैं नई वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।